दोस्तों कभी कभी गर्मी में होने वाली सर्दी जुकाम हमें बहुत परेशान करती है। खास करके इस मौसम में राइनो वायरस की वजह से वायरल इन्फेक्शन फैलता है जो बहुत ज्यादा परेशानी का वजह बनता है। बहुत तेज बुखार आ जाना, सिर में दर्द होना, बहुत सारी समस्याएं हो जाती इस तरह की। गर्मियों के मौसम में भी नाक बंद हो जाते हैं, गले में इन्फेक्शन हो जाता है, किसी किसी के नाक से पानी आता है, गले में चुभन होता है। अगर आप या फिर आपके घर का कोई भी सदस्य इस तरह की परेशानी से जूझ रहा है तो आज मैं आपको एक ऐसा घरेलू उपाय बताऊंगा जिसके इस्तेमाल से आप ये सारी समस्याओं से छुटकारा पा लेंगे। जी हाँ, हम इसमें ऐसी चीजों का इस्तेमाल करने वाले हैं जो आपके पेट में गर्मी भी नहीं करेगी या शरीर में गर्मी नहीं बढ़ाएगी। आप इस गर्मी के मौसम में बेफिक्र होकर ले सकते हैं। तो इसके लिए हम सबसे पहले जो औषधि इस्तेमाल करने वाले हैं वो है सौंफ। सौंफ दोस्तों यहाँ पर देखिए, मोटी वाली सौंफ आपको इस्तेमाल में लाना है। हम इस औषधि को बनाने के लिए सिर्फ मोटी सौंफ का इस्तेमाल करेंगे। सौंफ की तासीर ठंडी होती है, ये खाने को पचाने के साथ साथ शरीर के लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद है और खासकर गर्मी के मौसम में शरीर में ठंडक बनाए रखने के लिए सौंफ का इस्तेमाल करना चाहिए। पेट में गर्मी हो, शरीर में गर्मी हो, आंखों में कमजोरी हो, अपचन की समस्या हो, इंडाइजेशन की समस्या हो या फिर किडनी लिवर को डिटॉक्स करना हो, इसमें सौंफ रामबाण की तरह काम करता है। इसका इस्तेमाल लोग हाजमा को दुरुस्त करने के लिए भी करते हैं और मोटापा कम करने के लिए भी करते हैं। तो यहाँ पर हमको सौंफ का इस्तेमाल सर्दी खांसी जुकाम में कैसे करना है वो आगे मैं बताऊंगा। सौंफ के अलावा भी हम 2 से 3 और औषधियों का इस्तेमाल करने वाले हैं, तो वीडियो को ध्यान से अंत तक देखिएगा। अगर आप भी सर्दी जुकाम से परेशान है तो ये नुस्खा जो मैं आपको बताने वाला हूँ ये बहुत ही फायदेमंद साबित होगा। आपको महंगी दवाई लेने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो क्या कीजिएगा, एक पैन को गैस पर चढ़ा लीजिए और उसमें लगभग 1.5 कप के बराबर पानी डाल दीजिए। अब इस पानी को अच्छे से आपको गर्म होने देना है। जब गर्म हो जाएगा तभी हम बाकी चीजें इसमें ऐड करेंगे। देखिए पानी गर्म हो चुका है, इसमें हम डालेंगे 1 चम्मच सौंफ। सौंफ डालने के बाद इसमें अगली चीज जो डालनी है वो है छोटा सा टुकड़ा अदरक। देखिए इतना छोटा सा टुकड़ा आपको अदरक लेना है। इसे हम कूट लेंगे या फिर आप इसे ग्रेट करके भी पानी में ऐड कर सकते हैं। अभी गर्मी का मौसम इसलिए ज्यादा मात्रा में अदरक नहीं लेना है, इतने में ही आपको बहुत ज्यादा फायदा मिलेगा। अदरक के बाद इसमें ऐड करना है दोस्तों 1 हरी इलायची। हरी इलायची को हम अच्छे से क्रश कर लेंगे। इलायची के बीजों को अच्छे से आपको कूट लेना है। देखिए इस तरह से आपके पास घर पर हमाम दस्ता हो तो कूट लीजिएगा। कूटने के बाद हम पानी में ऐड कर देंगे ताकि इसके अंदर का सारा फ्लेवर अच्छे से इसके अंदर आ जाए। इसी के साथ इसमें हम ऐड कर देंगे 4 से 5 तुलसी की पत्तियां। जो भी तुलसी के पत्ती आपके पास हो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तुलसी के पत्ते को स्किप नहीं करना है। आपके पास नहीं हो तो आप कहीं से तुलसी का पौधा ले आइए और इस पत्ते का इस्तेमाल कीजिएगा। दोस्तों ये जो उपाय मैं बता रहा हूं यह आजमाया हुआ उपाय है। जिनको भी सर्दी खांसी जुकाम है, गले में इन्फेक्शन है या फिर छाती या गले में बलगम कफ जम गया है तो इससे आपको आराम मिलेगा और साथ ही वायरस और वायरल से भी आपको छुटकारा दिलाएगा, लंग्स को मजबूती देगा और अगर लंग्स में वायरस बैक्टीरिया है ना तो उसे भी साफ करने का ये काम करता है। अब इस पानी को हम अच्छे से उबलने देंगे ताकि ये जो 1.5 कप हमने पानी डाला था वो उबलते उबलते आधा कप रह जाए, ताकि इन सभी औषधियों का जो गुण है इस पानी में अच्छे से आ जाएगा इस तरीके से। तो आपको धीमी आंच में बिल्कुल उबालना है। कम से कम 4 से 5 मिनट लगेंगे आपको उबालने में। आपको इसे हमेशा फ्रेश बनाकर पीना है, ताजा बनाकर पीना है और एक साथ आपको ज्यादा क्वांटिटी में बनाकर नहीं रखना है। जब भी पीना हो आप ताजा बनाकर पीजिए। जब ये बन जाएगा ना तो पीने में बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा, आपको पीने में अच्छा लगेगा। जब इसका सिप लेंगे तो आपको गले में अच्छा महसूस होगा, छाती में अच्छा महसूस होगा। आप इसे दवाई के तौर पर लेंगे ना तो सर्दी जुकाम, गले के इन्फेक्शन, छाती में जमे बलगम को बाहर करने में आपको बहुत फायदा करेगा। देखिए काफी अच्छे से उबल चुका है। अब इसमें हम स्वाद के लिए डाल देंगे मिश्री। अभी गर्मी का मौसम है तो आप इसमें सिर्फ मिश्री का इस्तेमाल कीजिएगा, गुड़ का इस्तेमाल नहीं करना है ना। मिश्री की तासीर ठंडी होती है जो गर्मी आपके शरीर में नहीं करेगी। तो आप धागे वाली मिश्री ले आइएगा, इसे कूट लीजिएगा और 1 चम्मच की मात्रा में इसमें मिश्री ऐड कर दीजिए। अगर आप डायबिटिक हैं या फिर किसी डायबिटिक पेशेंट को आप देना चाहते हैं इस औषधि को तो बगैर मिश्री का दीजिएगा। पानी उबलकर बिल्कुल आधा कप रह चुका है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे तुरंत छान लेंगे। दोस्तों इसको ठंडा नहीं होने देना है, आपको गर्मा गर्म ही पीना है। जैसे ही छाने आप इसे सिप सिप करके आराम से आप इसे पी जाइए और इससे निकलने वाली भाप है ना उसको भी आप नाक में लेते रहें जिससे आपकी बंद नाक खुल जाए। इस चाय को आप सुबह पी सकते हैं, नाश्ता करने के आधे घंटे पहले, 1 घंटे पहले या फिर नाश्ता करने के आधे घंटे के बाद भी ले सकते हैं। इसे आप दोपहर को पी सकते हैं, शाम को पी सकते हैं। दिन में 2 से 3 बार इसे लिया जा सकता है। इसे लेने का कोई नुकसान नहीं होता है।
पेट में गर्मी भी नहीं बढ़ाएगी और इस गर्मी के मौसम में आप बेफिक्र होकर ले सकते हैं। आपको भरपूर फायदा मिलेगा। इसे कंटिन्यू कम से कम 2 से 3 दिन अवश्य लीजिएगा। इसके अलावा पूरे दिन में शहद को जरूर डाइट में शामिल कीजिएगा। बार बार सर्दी जुकाम की समस्या होती है ना, तो अगर आप शहद खाते रहेंगे, प्योर शहद की बात कर रहा हूं, तो आपको सर्दी खांसी जुकाम नहीं होगी। इसके अलावा सर्दी खांसी जुकाम हो, छाती में बलगम हो, तो आपको लहसुन जरूर खाना चाहिए। लहसुन खाने से सर्दी खांसी जुकाम तो ठीक होती ही है, इससे आपकी प्रतिरोधक क्षमता भी बढ़ती है, इम्यूनिटी बढ़ती है। तो रोजाना 2 कली या फिर 1 कली लहसुन कच्चा जरूर खाया करें। अगर कच्चा ना खा सको तो आग में पकाकर आप इसे खाइए, फायदा मिलेगा। सर्दी खांसी जुकाम और कफ की समस्या बहुत ज्यादा है, तो आप क्या कीजिए, सूप घर पे बना लीजिए। आप ड्रम स्टिक का सूप बना सकते हैं, जिसे मुनगा कहते हैं, सहजन कहते हैं। इसका अगर सूप बनाकर पिएंगे ना, तो इससे आपको सर्दी खांसी जुकाम में बहुत ज्यादा फायदा मिलेगा, आराम मिलेगा। ये तो आपने जान लिया कि आपको खाना क्या है। अब क्या नहीं खाना है, परहेज क्या करना है, ये भी जान लीजिए। जब तक आपको सर्दी खांसी जुकाम की समस्या है, तब तक आप दूध ना पिए, डेयरी प्रोडक्ट का इस्तेमाल ना करें। आपको प्रोसेस्ड फूड नहीं खाने हैं, चिप्स वगैरह नहीं खाने हैं, तली भुनी चीजें बिल्कुल भी नहीं खानी है। इसमें आपको शराब भी नहीं पीना है। शराब पीने से क्या होता है, ये आपकी इम्यूनिटी को कमजोर कर देती है। तो शराब का सेवन भी नहीं करना है, स्मोकिंग भी नहीं करनी है। तो इस रेमेडी को फॉलो कीजिए, साथ में परहेज कीजिए। आपकी सर्दी खांसी जुकाम की जो समस्या है बिना दवाई ठीक हो जाएगी। उम्मीद करता हूं कि आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। इस वीडियो को शेयर कीजिएगा और जाते जाते जरूर इस वीडियो को लाइक करते हुए जाइए। धन्यवाद।